कुछ खिलाओ फिर बताऊंगा। हाँ, कुछ खिलाओ हमें। ये देखिए, ये मैंने आज सुबह ही तोड़े हैं। इस इलाके में हमारे दाम सबसे कम हैं। अच्छा हुआ कि मैंने जल्दबाजी करके हीरो बनने का नहीं सोचा। वैसे भी मुझे उस शाही परिवार पर थोड़ा शक हो रहा था। मुझे इस शहर में ज्यादा देर तक नहीं रहना चाहिए। तो फिर ठीक है, स्टेटस खुल जा। ओह, क्या बात है। मैंने ये नोवेल और मांगा में पढ़ा था। असलियत में तो ये और भी बेहतरीन लग रहा है। लेवल 1 स्किल, अप्रेज योर आइटम बॉक्स। इसका मतलब मुझे चीजें लेकर घूमने की जरूरत नहीं है और मेरी खास स्किल सच में ऑनलाइन शॉपिंग ही है। आ जाओ, ऑनलाइन शॉपिंग।